हेलो मैकेनिक दोस्तों, मैं हूं सद्दाम हुसैन और आप देख रहे हो ये मोटरसाइकिल मैकेनिक। तो दोस्तों आज मेरे पास आई है डिस्कवर 100 सीसी बाइक। तो ये बाइक में बहुत स्मोक प्रॉब्लम दे रहा है, बहुत हॉट स्मोक मार रहा है और पिकअप भी प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्यूशन करना है तो देखती रहो वीडियो, मैंने सॉल्यूशन कर रहा हूँ। तो मैंने अभी रिमूव कर रहा है ये इंजन ब्लॉक सिलेंडर पिस्टन। दोस्तों ये देखिए, मैंने अभी ये हेड रिमूव कर लिया। तो कितना गंदी हो रहे हैं ये स्मोक मरने के वजह से, ये इतना गंदी हो रहे हैं। दोस्तों मैंने अभी ये सब क्लीन करके मैं फिटिंग कर दूंगा। तो आप लोग वीडियो देखती रहे। देखिए कितना ये भाप पर ये कार्बन जमा हो रहा है और मैंने ये सिलेंडर भी रिमूव करके आप लोगों को दिखा दूंगा ये कितना खा रहे हैं। इसलिए तो ये वाइट स्मोक मार रहा है दोस्तों। दोस्तों देखिए, ये मैंने सिलेंडर रिमूव कर लिया। देखिए ये सिलेंडर के अंदर ये जो कितना खा रहा है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे हैं। इसलिए तो हॉट स्मोक मार रहा है। और इसका अंदर ये जो पिस्टन है, ये पिस्टन भी खा रहे हैं। आप लोग सब कुछ मैंने दिखा दूंगा दोस्तों। ये पिस्टन है, देखिए कितना कार्बन जमा हो रहे हैं। ये दोस्तों ये वीडियो में सब कुछ मैंने आप लोगों को बता दूंगा कैसे ये प्रॉब्लम सॉल्यूशन करना है। तो लाइन पर बने रहे दोस्तों। ये मैंने ये सब कुछ, ये जो सामान है सब कुछ मैंने क्लीन करके यहाँ पे रख दिया मैंने, आप लोगों को दिखाने के लिए। दोस्तों ये देखिए, ये हमारा सिलेंडर है। ये सिलेंडर मैंने बोर कर लिया। देखिए कितना अच्छा हो रहा है। तो ये हमारा पिस्टन है डिस्कवर 100 सीसी का। ये पिस्टन का साइज 25 है। देखिए ये गॉड्स का पिस्टन है। तो ये लगाने के बाद ये इसमें प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो जाएगा दोस्तों। ये हमारा पिस्टन रिंग है और ये डिस्कवर 100 सीसी का गॉड्स कंपनी का पिस्टन है। ये अच्छा पिस्टन है, इसकी कीमत 818 रुपया है। और दोस्तों यहाँ पर मैंने ये दोनों वाल्व मैंने चेंज कर दूंगा। ये वाल्व RMP कंपनी का ये अच्छा वाला वाल्व है। दोस्तों वीडियो बनी रहे तो मैंने ये सब कुछ बता दूंगा कैसे फिलिंग करना है। तो वीडियो देखती रहे।
दोस्तों मेरे अभी फिटिंग कंप्लीट हो गया। चैनल पे नया हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर दीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए। तो मैंने अभी स्टार्ट करके आप लोगों को दिखा दूंगा ये साउंड कैसा हो रहा है। देखिए मैंने स्टार्ट देकर आप लोगों को दिखा दे रहा है दोस्तों।